है पूरी दुनिया की सबसे पॉपुलर बाइक कंपनी, जिनकी बाइक्स पूरे बाइक मार्केट में राज करती हैं। लेकिन उनके बारे में जानने से पहले प्रॉमिस करो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाओ। नंबर 5 सुजुकी मोटर। ये वही कंपनी है जिसने वन ऑफ द मोस्ट पॉपुलर सुपर बाइक हायाबुसा को लॉन्च किया है। नंबर 4 BMW वो कंपनी है जो एक से बढ़कर एक सुपर बाइक बनाती है और इसकी ब्रांड वैल्यू भी बहुत ज्यादा है। नंबर 3 डुगाटी मोटर। अपनी पैनी गाले और स्ट्रीट फाइटर बाइक के लिए फेमस ये कंपनी भी एक से बढ़कर एक सुपर बाइक्स बनाती है। नंबर 2 यामाहा। लो बजट सेगमेंट से लेकर हाई बजट सेगमेंट तक इस कंपनी की बाइक आपको हर जगह देखने को मिलेगी। एंड फाइनली नंबर 1 पे है वो कंपनी जिसकी बाइक्स पूरे बाइक की दुनिया में राज करती हैं, वन एंड ओनली कावासाकी। बाय द वे आपकी फेवरेट बाइक कौन सी है कमेंट करके जरूर बताना।